You are watching me? Assalamu alaikum. You are getting my voice? Grade 7? Grade 7? Ayan, are you listening? Yes, miss. Or who is Hamza Umar? You are getting my voice? Hamza, give response. You are present. Yeah, iPhone 11. Who is on iPhone 11? Umar. Yes. Peter, who is present? Give your attendance. Grade 7. I am. You are getting my voice? Yes, miss. So you are watching the screen properly, board? Yes. Okay, now. Acha, who is on iPhone? I am. Who is on iPhone? Shahid Umar. Umar. Or ye Hamza Umar is present? Yes. Okay, now. Only 3 students. Okay. Achha, open exercise 6C. Have you opened exercise 6C? Yes. Achha, how many questions we did in the class? Question number 1. We were doing question number 1. We have done part A, part B, and part C. A upon M is equal to B plus C, isn't it? This is the same question. We did only 3 part, A to C. Tell me, A to C. Bataye? Yes. Okay, now. Let's start part number D. Achha, ek minute, let me do it. Amna is joining. Okay. Now, Hafsa is present. Hana? Okay, now grade 7. Let's start the work. Before starting the work, all of you, Ramzan Mubarak. Okay, now let's start question number 1. Part number D. I am writing part number D on board. Right? Part number D is C. Question number 1. Same question. We are continuing. No need to write the question again. Acha, its part D is
K plus A, copy down, or you can see it from book also, page number 176. 3K, in bracket, we have to find out value of K or make the formula of K, right? Now, start the solution. This question number 1 का तो डी पार्ट कोई और है, question number 2 का डी पार्ट वो question number 2 is included in 1, वो continue कर रही हूँ मैं एक ही question में और तमाम parts आ जाएंगे, okay? That is part number C of question 2, लेकिन वो मैंने एक question 1 में ही सबको include कर दिया है, right? Okay, now let's start the solution. अच्छा, where is k? We have to find out value of k. Where is k? Either on left hand side or right hand side. K is on which side? Left hand side or right hand side? बताइए. K कहाँ पर है? Where is on k? We have to find out value of k. So where is k? Either left hand side or right hand side. K is on. मैं सबने D part कर लिया था. K plus A is equal to miss. ये भी कर लिया था. G miss कर. जी. Okay, now D तक कर लिए थे. Let's start another part. Okay, next part is. Okay, value of. मिस आप एक ही क्वेश्चन कंटिन्यू करिए. नहीं नहीं ये यू हैव डन दिस सो नो नीड टू डू दिस. ओके नाउ नेक्स्ट पार्ट ई. पार्ट ई नाउ. पार्ट ई इज डी इज इक्वल टू स्क्वायर रूट डी plus 4ac. This is your question. B is equal to square root. Under the square root, B plus 4ac. And now in bracket, we have to find out value of D, capital D, right? Now, let's start the solution. Where is D? D is on right hand side or left hand side? बताइए, लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड. डी इज ऑन राइट हैंड साइड. सो राइट हैंड साइड हियर स्क्वायर रूट डी प्लस 4ac अंडर द रूट राइट डी प्लस 4ac इज इक्वल टू डी. अंडरस्टूड? हैव यू अंडरस्टूड दिस स्टेप? ओके. We have square root here. In previous parts, we had no square root in any question. But here we have square root over the expression. So first thing is, we have to remove the square root. So how we remove the square root? What is the method to remove the square root? We have done before in geometry, in the previous multiply by 2 times. नहीं, square root कहीं से replace करने का rule क्या है? नहीं तो जिसको दो दो लिख देंगे. Taking square on both sides. ठीक है? Taking square, write down. Taking square on both sides. We have two sides, left hand side and right hand side. To remove the square root from any expression, so the rule is taking square on both sides. So इसके ऊपर हम we put square over the expression. Square root d 4ac on the whole put square over the bracket is equal to d whole square.
दोनों साइड के स्क्वायर लेंगे, ठीक है। दिस इज द रूल टू रिमूव द स्क्वायर रूट फ्रॉम एनी एक्सप्रेशन, राइट। अब ये स्क्वायर जो है रूट को कैंसिल कर देता है, व्हाई, बिकॉज़ इट हैज वैल्यू 1/2 यू हैव डन बिफोर इन ग्रेड 6, राइट। तो अब आपके पास व्हाट इज लेफ्ट, बी प्लस 4ac, राइट। b प्लस 4ac इज इक्वल टू बी स्क्वायर, अंडरस्टूड नाउ, हैव यू अंडरस्टूड, यस, ठीक है। ये रूट कैसे कैंसिल हुआ बताइए, रिपीटेड व्हाट आई टोल्ड यू जस्ट नाउ, टेकिंग स्क्वायर ऑन बोथ साइड, टेकिंग स्क्वायर ऑन बोथ साइड, तो कर लिया रूल इज दिस, बट हाउ इट इज रिमूव, स्क्वायर रूट कैसे रिमूव हुआ, टेकिंग ब्रैकेट्स, कैसे रिमूव द ब्रैकेट, अच्छा ब्रैकेट रिमूव, ये ब्रैकेट नहीं स्क्वायर रूट रिमूव किया है, जब हमने स्क्वायर रूट रिमूव किया है तो इसकी वैल्यू है 1/2, ठीक है। इस रेडिकल साइन की वैल्यू होती है 1/2, यू हैव डन बिफोर इन एक्सरसाइज इन ग्रेड 6 आल्सो, एक्सरसाइज 1.1, ठीक है। तो ये इसकी जो वैल्यू है रेडिकल स्क्वायर रूट की, ये है 1/2, और आउटसाइड द ब्रैकेट वी हैव स्क्वायर, ये देखिए यहाँ पर ऑलरेडी स्क्वायर है, ये 2 और ये 2 ऐसे कैंसिल हुआ है, राइट। नाउ वी हैव बी प्लस 4ac इज इक्वल टू बी स्क्वायर, दिस इज द प्रोसेस, दिस इज द होल प्रोसेस टू रिमूव द स्क्वायर रूट, राइट। अब देखिए ये ऐसे कैंसिल हुआ, नाउ यू अंडरस्टूड, अंडरस्टूड ऑल ऑफ यू, okay now, yes, acha, what we have to find out value of d, d is here, keep d here of 4ac plus 4ac a shift to the right hand side, right side ke shift kar di, to kya I am working is left, d is equal to, camera lens se karega mera, yes, and the camera lens se kar di, d square minus 4ac sign will be changed in shifting, ठीक है, we are shifting plus 4ac, कैमरा से कर दें, तो ये आपके पास अब फार्मूला बन गया, वैल्यू b is coming, d is equal to b square minus 4ac, this is your miss, right, this is your miss, कैमरा से कर दें, yes, yes Anna, कैमरा से कर दें, आया मिस, कैमरा नीचे कर दें, दिख नहीं रहा, कैमरा नीचे कर दें, कैमरा नीचे, कैमरा नीचे कर दें, दिख नहीं रहा बेटा, यहाँ से मैं कैमरा डिस्टर्ब करूंगी ना, तो फिर नाउ इट्स ओके, फिर नीचे का ही दिखेगा ना, नो बताए, टेल मी, नीचे कर, नीचे और क्या नीचे करूं, इधर लाइक दिस, नो, फिर नो, मैं नीचे एकदम डाउन, हां स्क्रीन जो कर रहा हूं विल बी डिस्टर्ब फ्रॉम हियर, नाउ इट्स ओके, इस पे दिखेगा नहीं हमें, नो मिस, जब थोड़ा ऊपर कर दिया आपने, दिख ही नहीं रहा नीचे का, अब देखें मैं जहां तक, मिस नहीं, जहां तक बस आपने एरो बनाया ना उधर तक दिख रहा है, उसके नीचे का पॉइंट नहीं दिख रहा, अच्छा नहीं दिख रहा, ओके तो मैं वहां लिख देती हूँ दूसरी साइड पर, डजंट मैटर, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ये देखिए यहाँ तक नजर आ रहा है जी, ओके नेक्स्ट, जी टीचर यहीं तक नजर आ रहा है, स्टेप आई एम राइटिंग देयर, ये नाउ नेक्स्ट स्टेप आई एम सॉल्विंग देयर, देखिए 4ac will be shift to the right hand side. Now d is equal to b square minus 4ac. Now this is your answer. We want this value. Okay, value. Yeah. So this is your answer now. Now it's fine.
लिखा ना डी प्लस फोर एस सी इक्वल टू बी स्क्वायर और ऊपर एरो डाले वो जरा हमें इसको ऊपर लिख दें ऊपर लिख दो ओके ये स्टार भी मैं इधर लिख देती हूँ डी प्लस फोर एस सी इज गोइंग टू शिफ्ट टू द राइट हैंड साइड ठीक है व्हेन वी शिफ्ट प्लस फोर एस सी टू द राइट हैंड साइड लाइक दिस बाय शोइंग बाय एरो ठीक है यू विल गेट दिस थिंग Is fine now? Yes. Now, next part is see. Next part is आपने कैमरा उधर कर दिया लेफ्ट हैंड साइड पे कर दिया आपने कैमरा क्या हो गया लेफ्ट हैंड साइड पे आपने कर दिया राइट हैंड साइड पे करें कैमरा डिस्टर्ब हो गया आप देखें जरा इधर दो सौ नीचे करें आपके पीछे का भी दिया आप मिस मैं कह रहा हूँ तीन पॉइंट दिखेंगे या दो पॉइंट दिखेंगे कम से कम तो आप थोड़ा नीचे करें ताकि नीचे का भी दिख जाए कि वो नाउ अब नाउ से नीचे हैं नीचे नीचे और या मिस अभी जो ई पार्ट है ई पार्ट को मिटा कर लिखवा देना एफ पार्ट नाउ यू कैन सी द बोर्ड प्रॉपर्ली कैमरा इज फाइन यस ओके नाउ मैं कह रहा हूँ ई पार्ट को मिटा कर एफ पार्ट करवा देना ओके सी पार्ट नंबर F. F is now P is equal to B square upon R. What we have to find out? Value of B. You have to find out value of B or make the formula of B. Right? Now, where is B? Either left hand side or right hand side for check. In left hand side. Right hand side. Okay. Yeah, right hand side. This side is your right hand side. After is equal to. Dekhiye na. This is your left hand side. It's here. I'm writing here. Left hand side is equal to right hand side. On left side we have P. And on right hand side we have b square upon r. Now you tell me where is on which side you have b? Either left hand side or right hand side? The right. Now Asad is joining. Very late joining. Right hand side. B is on right hand side. Okay. तो अब आपने इसको राइट हैंड साइड पे लिख लेना है बी स्क्वायर अपॉन आर इज इक्वल टू पी राइट अंडरस्टूड ना यस ओके ना व्हाट इज हियर हमने तो लेफ्ट हैंड साइड राइट हैंड साइड में लिखे ना इन न्यूमरेटर वी हैव बी स्क्वायर मिस मैं हम लोग जो लेफ्ट हैंड साइड जो आपने लिखा और राइट हैंड साइड लिखा है हम लोग कितने लिखे ना जी अच्छा अब आप देखिए यहाँ पर सी हियर बी स्क्वायर इज डिवाइडेड बाय आर तो फर्स्ट थिंग इज वी हैव टू रिप्लेस आर फ्रॉम डिनोमिनेटर हाउ बताइए हाउ कैन वी रिप्लेस आर फ्रॉम डिनोमिनेटर इट इज डिवाइडिंग R is cross multiplication. वहाँ पर ये multiply कर लेगा ये इससे arrow से मैं show कर रही हूँ enjoy by arrow. तो here we have P. तो यहाँ ये multiply हो जाएगा R.
Understood? Now we have, ये step बता दिए हैं, you are looking or not? P square is equal to P R. Without sign we can write as P R. यहाँ तक नजर आ रहा है? Yes, miss. अच्छा, yes, sir. अब मैं उस side पे solve कर दूँगी. V square equal to PR. This is your answer. Your formula. It is in form of formula now. What we have to find out? First, see. What we have to find out? In bracket, what thing is given? In bracket, what thing is given? V. V. But here we have V square. V square. We don't need square. Now we have to remove the square. What we do now? You have done before. किसी के square remove करना हो तो क्या करते हैं? Taking square root on both. Square root. Yes. We're taking square root on both sides. Asad has applied first. ठीक है? Taking square root on both side. अब हम लिखेंगे taking Square root. I hope you are looking well. On both sides. On both sides. Right? On both sides. You are looking the whole sentence, taking square root from both sides. If you are not content, then I am writing here on both sides. I did diagram. You see here. यहाँ पर देख. Taking square root on both sides. Why we are taking square root? Because we have to remove the square. जब किसी के स्क्वायर हटाना हो तो वी टेक स्क्वायर रूट ऑन बोथ साइड. रिमेंबर दिस रूल, राइट? यहाँ पर स्क्वायर रूट का साइन लगाया, वी स्क्वायर लिखा, वी स्क्वायर के ऊपर स्क्वायर रूट आ गया, इज इक्वल टू, तो दोनों साइड पे आएगा पी आर, राइट? राइट हियर पी आर. अब स्क्वायर से ये देखें, वही वाले रिपीट कर रही हूँ मैं मेथड जो अभी प्रीवियस क्वेश्चन में किया था. स्क्वायर रूट, किसी का स्क्वायर रूट लेते हैं स्क्वायर, तो एक भी है बाहर आ जाएगा आपका, राइट? ये आपने फैक्टराइजेशन में भी किया था. स्क्वायर रूट, हाउ टू टेक स्क्वायर रूट, वी स्क्वायर का स्क्वायर रूट क्या हो जाएगा? व्हाट इज द स्क्वायर रूट ऑफ वी? वी स्क्वायर असर 1/2. नो नो, ये देखिए इस तरह से होगा. हमने 1/2 और ये 2 ऑलरेडी है, ये 2 और ये 2 कैंसिल हो गया. व्हाट थिंग इज रिमेन? ये एलसीड आ गया पी आर वी. ठीक है, that is we have to require v is equal to square root p r. इसी का हमने square root, आप direct यूं भी लिख सकते थे square root of v square is v, right? तो और ये internal method है, internal step है, इस तरह से square root लिखना है. v is equal to square root p r, that is your answer, right? और ये लिखिए square root, ये जब मैं factorization का chapter कर रही थी तो मैंने आपको स्क्वायर रूट लेना बताया था. स्क्वायर रूट ऑफ सपोज ए स्क्वायर इज ए, स्क्वायर रूट ऑफ बी स्क्वायर इज बी, स्क्वायर रूट ऑफ एम स्क्वायर इज एम, स्क्वायर रूट ऑफ सी स्क्वायर क्या होगा? सी सी सी. ये इस तरह से स्क्वायर रूट लेते हैं वेरिएबल का. ठीक है, वेरिएबल जो सुपर पावर हो तो उसका स्क्वायर रूट क्यों निकलता है?
ये इस तरह से स्क्वायर रूट की वैल्यू लिखी 1/2 ये 2 कैंसिल हो गया दैट द वी आर गेटिंग बी हियर इस तरह ये इंटरनल स्टेप होता है और डायरेक्ट आप लिख देंगे सी एन बी ए दीज आर द स्क्वायर रूट ऑफ रेस्पेक्टिव वेरिएबल्स राइट दैट इज योर आंसर नाउ नेक्स्ट पार्ट कम टू द नेक्स्ट पार्ट सी Now next part is part number G. जी लिखेंगे ना जी अब हम ये वाला पार्ट लिखेंगे नेक्स्ट सी ए अपॉन एम इज इक्वल टू बी प्लस सी राइट व्हाट थिंग यू हैव टू फाइंड आउट यू हैव टू मेक द फार्मूला ऑफ ए वेरिएबल ए राइट सॉल्यूशन Left hand side, right hand side, as it is okay. I am going to raise now. Shall I wave? Asar, yes. Done? Okay. Now, left hand side pe kya hai? Bataiye. What is which side? Which thing is on left hand side? In the A upon M. A upon M likha. Right hand side. What thing is on right hand side? तो आपने बट In denominator of A, we have M. So we have to replace M from here. So what we do now? See, we need value of A here. So यहाँ पर A होना चाहिए ना? What thing is divided? M. So M को कहाँ replace करूँ मैं? Right hand side. M को multiply करके B upon C. It is dividing. It is dividing here. On other side. अब ये एम यहाँ पर भी लिख सकते हैं और यहाँ पर भी लिख सकते हैं इन सब टू यू बट दिस इज योर आंसर सो दिस इज योर आंसर अच्छा नेक्स्ट पार्ट ये पूरा सम आपने करवाया है अच्छा डोंट डू दिस अब नेक्स्ट पार्ट आई एम सॉल्विंग नाउ नेक्स्ट पार्ट इज एच अब आई एम गोइंग टू एक्सप्लेन हियर दिस साइड H. See, F is equal to 9/5 C plus 32. In bracket, you have to make the formula of C. Right? You have to make the formula of C. How? You will make formula of C. बताइए. जल्दी जल्दी बताएं. Quickly. Solution. Left hand side and right hand side. Where is C?
either is on left hand side or right hand side? First you check. Right hand side. Right hand side. तो इसको आपने right hand side पे है, तो ये whole thing is on right hand side. इसको आप इधर पहले लिखेंगे 9/5 is constant. C plus 32 again constant. It cannot be changed. Is equal to F. You can write as like this. ठीक है? अच्छा. Where is C? In first term or second term? First term. First term, right? तो ये जो 32 है, ये इसको पहले आप right hand side पे shift करें. Shift to the right hand side. ऐसा ऐसा हमें चीजें यहाँ से यहाँ से टर्म्स कम करनी है ना, ताकि सिर्फ हमारे पास सी रिमेन हो जाए. ठीक है, पहले यहाँ पर टर्म्स कम करनी है. टर्म्स टू है तो ये राइट हैंड साइड पे जाकर डिवाइड हो जाएगा. माइनस हो जाएगा 9/5 सी इज इक्वल टू एफ माइनस 32 राइट. यस मिस. You are following Ayan, Hamza, और ये उमर, अफसा, right? अच्छा, अब आप देखें, only first term is remaining, हो गई, reduce हो गई, अब आप आ गए हैं, 9 is multiplying with C, but we have denominator also. The first thing is, first we shift the denominator to the right hand side. डिनोमिनेटर को खत्म करें पहले यार. तो इट इज डिवाइडिंग ऑन अदर साइड इट विल मल्टीप्लाई. तो 9c इज हियर इज इक्वल टू, तो इट इज इट विल मल्टीप्लाई. वी हैव टू टर्म्स हियर लाइक दिस. ठीक है, तो हम वी विल राइट इन ब्रैकेट बिकॉज़ वी हैव टू टर्म्स, दैट्स व्हाई वी आर राइटिंग इन ब्रैकेट. अगर व्हाट इफ we have one term, so one से तो direct multiply हो जाएगा, so then no need to put bracket. One term में bracket जरूरत ही होती है, लेकिन if we have two term, then we need bracket. तो ये 5 यहाँ पर multiply हो जाए, right? As you did here in this part. Now, yes, ma'am. We need value of c. सिर्फ c required है हमें. उससे जो चीज मल्टीप्लाई हो रही है, फिर मैं 9 भी वहां पे करना है. क्या मल्टीप्लाई जो 160 इट इज मल्टीप्लाई. 9 क्या कर रहा है, मल्टीप्लाई कर रहा है. तो ऑन अदर साइड डिवाइड कर देगा वहां जाके. तो ये वी हैव टू टर्म्स हियर, तो ये 2 ऑफ डिवाइड करेगा. ठीक है, राइट एफ माइनस 32 इन आफ्टर इन ब्रैकेट नाउ 5 यू कैन राइट एज रिमूव ये ओमिट दिस मल्टीप्लाई साइन डिवाइड बाय 9 टू आउट 9. सिर्फ यहीं तक नहीं होगा कि आप जल्दी जल्दी में सिर्फ यहाँ तक लिख दें 9, नहीं ये टू आउट 9 होगा डिवाइड होगा राइट. ये आपका बस दिस इज योर रिक्वायर्ड आंसर राइट. ये आपका फॉर्मूला बन गया आपका. अंडरस्टूड नाउ? यस मैम. सो डन. ओके नाउ व्हाट टाइम इज रिमेनिंग ओनली बस ओनली 4 मिनट्स. 4 मिनट्स. अच्छा डू वन थिंग. अब मैं नाउ आई एम गोइंग टू गिव यू आई एम गिविंग यू फ्यू क्वेश्चंस, तो यू हैव टू डू देम इन एचपी. फैक्टराइज द फॉलोइंग, राइट डाउन क्वेश्चन. ये दीज आर एक्स्ट्रा क्वेश्चन फॉर प्रैक्टिसिंग. राइट डाउन फैक्टराइज द फॉलोइंग. ये लिखे वैल्यू ऑफ टर्म इन लोगों को सीपी में करना है. कुछ हो क्वेश्चन इज प्रैक्टिस क्वेश्चन इफ हेडिंग प्रैक्टिस ये सीपी में करना है. क्वेश्चन फैक्टराइज by formula, right? आप जो देखें थी part number 1, copy down quickly. See,
करेंगे. ठीक है, यू हैव डन बिफोर इन एक्सरसाइज. आई थिंक 4D या 4C में यू हैव डन 4C इफ यू हैव रिमेंबर. नाउ यस डन. ठीक है, अच्छा नेक्स्ट पार्ट इज हंड्रेड एम स्क्वायर प्लस 20 एम प्लस एम स्क्वायर. ये माइनस का फॉर्मूला यूज होगा, ये प्लस का फॉर्मूला यूज हो रहा है. राइट, पार्ट नंबर 3. टीचर ये ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर. जी एग्जैक्टली. नाउ नेक्स्ट इज गिविंग यू, नहीं नहीं, ए माइनस बी होल स्क्वायर और ए प्लस बी होल स्क्वायर. नो टीचर, जो आप कर दे रही है वो बोल रहा हूँ, ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर वाले. जी अच्छा, नेक्स्ट इज ए स्क्वायर बी स्क्वायर माइनस सी स्क्वायर. ये फॉर्मूला नंबर 3 से होगा, ये फॉर्मूला नंबर 2 से, ये फॉर्मूला नंबर 1 और दिस इज फॉर्मूला नंबर 3. ए स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर इट विल फैक्टराइज 3. चल ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर वाला, ए प्लस बी नहीं, ए स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर चाहिए. ए प्लस बी और ए माइनस बी. आई विल चेक हाउ यू विल सी हाउ यू विल सॉल्व दैट. See in exercise 4C, according to exercise 4C, right? Yes, teacher. 1 minute is left. Yes. Okay. Okay. Yes. Only 4 students took the class, hai na? Mohammad is joining late. Mohammad, Hamza, Ayan, Asar, and Hamna also. So, 4 students. Okay, now I am going to end of this class. Assalamu alaikum. Okay. Okay, teacher. Allah Hafiz. Allah Hafiz.